अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट मोहम्मद उस्मान आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन ये आप देख लें, ये माशाल्लाह तंदुरुस्त और सेहतमंद, ये माशाल्लाह हाइट देखें आप, RIR के मुर्गे हैं। उसके अलावा गोल्डन मिस्री हैं, ये देखें, ये 2-2 kg के मुर्गे हैं। ये देखें माशाल्लाह RIR का है, ये 2 kg का मुर्गा है। ठीक है, ये देख लें आप माशाल्लाह, ये 2-2 kg के मुर्गे हैं, सेहतमंद तंदुरुस्त, वैक्सीनेशन शेड्यूल इनके मुकम्मल। जो भाई ख़रीदना चाहता है वो कांटेक्ट कर सकता है। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और अच्छी ब्रीड है। ये आप देख सकते हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ मुर्गे फार सेल हैं। जो भाई ख़रीदना चाहता है वो ख़रीद सकता है। हमारी लोकेशन ज़िला सियालकोट, तहसील पसरूर है। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत मुर्गे हैं, बहुत ही खूबसूरत। ये देख सकते हैं, ये 2-2 kg के मुर्गे हैं, 2 kg से। ठीक है, बाज़ हैं बहुत ही कम ऐसे हैं जिनका 2 kg से कम वज़न है, लेकिन ज़्यादातर जो हैं इनमें वो 2 kg हैं। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह। ये देखें, ये कितना खूबसूरत कलर है इसका। ये देखें आप, ये माशाल्लाह देख सकते हैं आप। ठीक है, ये देखें, ये देखें, ये माशाल्लाह, ये माशाल्लाह बहुत ही प्यारे और बहुत ही खूबसूरत मुर्गे हैं। जो भाई ख़रीदना चाहता है वो बिला तख़ीर कॉन्टेक्ट करे। बाद में ना यार कहे कोई कि यार आपने जो वीडियो अपलोड की थी तो हमें मुर्गे चाहिए। कहते हैं वैसे कि जल्दी का काम शैतान का होता है, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो जल्दी कर लेना ही बेहतर है। ठीक है, ये देख लें माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें आप, ये देखें जी, ये देखें, ये बहुत ही प्यारे और बहुत ही खूबसूरत मुर्गे हैं। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह। ये देखें, ये सिर्फ़ और सिर्फ मुर्गे फार सेल हैं। ज़िला सियालकोट, तहसील पसरूर। जो भाई रब्ता करना चाहता है मैं आपको नंबर बता दूँ, 0305 78 15 944, 0305 78 15 944। जो भाई ख़रीदना चाहता है जल्द से जल्द कॉन्टैक्ट करे। ओके, खुदा हाफिज़।